जय श्री राम दोस्तों। और कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सही होंगे। दोस्तों आज हम आपको बताने जा रहे हैं, ये देखिए, यह है केला का पौधा। तो दोस्तों अगर आपको कैसी भी खांसी हो रही हो, काली खांसी या म्यादी खांसी, कैसी भी खांसी हो, तो करना क्या है आपको, इसके जो पीले पत्ते हैं उनको ले लेना है और ले करके आग पर जला करके, और दोस्तों इसकी जो राख हो जाएगी उस राख को शहद में मिला करके आधा आधा चम्मच सुबह शाम अगर आप खा लोगे तो कितनी भी पुरानी खांसी हो, या जिसे कहते हैं कुक्कर खांसी, यानी कि कुत्ता खांसी जो होती है, वो भी ठीक हो जाती है। और जिद्दी से जिद्दी खांसी को ठीक करने का ये बहुत ही रामबाण उपाय है। आप इसके पत्ते को ले जा करके और इसकी राख बनाएं। दोस्तों ये देखो, बहुत ही बढ़िया उपाय है। और इसकी राख को आप आधा चम्मच शहद में मिला करके और चाट लें सुबह शाम, तो दोस्तों कैसी भी खांसी हो आपकी ठीक हो जाएगी। जय श्री राम।